हाय गाइस। सो हम एक रीमेक करने वाले हैं तो मैंने देखा कि एक वीडियो जिसमें ऐसा ही कंटेंट बना था, तो मैंने सोचा चलो हम बना देते हैं। और अगर आप गेम का नाम जानना है, आप जान सकते हैं। इस गेम का नाम है गाचा लाइफ फन। मुझे गाचा लाइफ फन बनाने में ज़्यादा मज़ा आता है, इसलिए अभी डिसाइड। माफ़ करना अगर आपको कोई अजीब आवाज़ आई तो, आई एम सॉरी फॉर दैट। चलो, मुझे समझ नहीं आ रहा, मेरे पास कोई आइडिया अभी तो बिल्कुल नहीं गया, और कभी बढ़िया आइडिया आया है। कैसा लग रहा है? बेकार लग रहा है? कैसा लग रहा है? मैं एक वल्फ वाला बनाऊंगी, ये अच्छा लगेगा ऐसे। क्योंकि अभी मेरे दिमाग में कोई आइडिया तो नहीं है, बट ट्राई करने में क्या हर्ज जाता है। मुझे ये ज़्यादा प्यारा लगता है। और स्कार्फ में मैं ये लूँगी, ये प्यारा है। और आईज में मैं ले रही हूँ ये वाली आई, cause I think it's cute and mouth में pretty सी smile। और ये और येलो को ब्लैक में कर दूँगी कन्वर्ट। सॉरी मेरी बकवास एक्सेंट के लिए, सॉरी अगेन फॉर अजीब सी आवाज़ के लिए। I'm really sorry, I didn't mean that। क्या करें, समझता ही नहीं है कोई मेरी बात। Well, at least you guys will understand. Nah, that hair was gorgeous enough. So guys, I think this is the best. I think. Bye bye.